मॉर्निंग, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं प्रशांत पांडे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज हम लोग पहुंचे हैं सुपरटेक वैली सेक्टर 78 की साइट पर। और आज मैं आपको यहां पर सुपरटेक वैली का जो है वो सैम्पल फ्लैट का विजिट कराऊंगा मैं आपको। साथ ही साथ मैं आपको जो है सुपरटेक वैली पे क्या कंस्ट्रक्शन अपडेट है आज मैं उसको दिखाता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे डिगिंग का काम चल रहा है और अब हम लोग जो है वो सैम्पल फ्लैट के बाहर खड़े हैं। और चलिए चलते हैं अंदर, सैम्पल फ्लैट की विजिट कराता हूँ मैं आपको। और मैं आपको जो है सुपरटेक वैली के 2 BHK टाइप 1 का विजिट कराऊंगा। 2 BHK टाइप 1 जिसका कारपेट एरिया जो है वो 571 स्क्वायर फीट का और बालकनी एरिया 65 स्क्वायर फीट का है। सो अभी हम लोग एंटर कर रहे हैं और एंटर करते ही ये फ्लोर एरिया है। इस फ्लोर एरिया को क्रॉस करके हम लोग जो है वो लिविंग डाइनिंग एरिया में आ गए हैं जो 10x18 का है। डाइनिंग एरिया है। डाइनिंग एरिया के साथ में ये अटैच वॉशरूम है। जिसमें आपको 7 फीट तक आपको जो है टाइल्स लगा मिलेगा। इसके बाद में ये किचन एरिया है। जो इसकी किचन है वो 7.7 इंटू 7.7 फीट की है। इसमें आप 2 फीट तक आपको टाइल्स मिलेगा। साथ ही साथ ये एक बेडरूम है साथ में। इस बेडरूम के साथ में ये अटैच बालकनी है। ये जो बालकनी है वो लगभग 65 स्क्वायर फीट की बालकनी है। इसके बाद हम लोग ये सेकंड बेडरूम में विजिट कर रहे हैं। ये जो बेडरूम है ये 10 फीट इंटू 10.3 फीट का है। इस बेडरूम के साथ में कोई बालकनी है बट इसके साथ में ये अटैच विंडो है आपका। साथ ही साथ इसमें आपका जो है ये अटैच वॉशरूम भी है। आपने देखा कि मैंने आपको ये दिखाया सुपरटेक वैली का 2 BHK टाइप 1 जिसका कारपेट एरिया जो है वो 571 स्क्वायर फीट का है और इसमें आपको 65 स्क्वायर फीट की बालकनी मिलेगी। आपको कैसा लगा ये वीडियो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और अगर आप इस फ्लैट को लेने में इंटरेस्टेड हैं तो आप नीचे लिखे हुए नंबर पे आप मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरा नाम है प्रशांत पांडे। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए प्रोजेक्ट के साथ में। तब तक के लिए गुड बाय एंड नमस्कार।